हाय दोस्तों, आज आप लोग को दिखाएगा टाटा इंट्रा v30 bs6 का कुछ इंजन का पार्ट एंड स्पेसिफिकेशन। तो मेरा यूट्यूब चैनल टेक्निकल मैकेनिक जॉय को जरूर सब्सक्राइब करेगा एंड लाइक करेगा एंड कमेंट करेगा एंड वीडियो को देखते रहिए एंड इंजन का क्या बदली हुआ वो देखते रहिए एंड